Alhamdulillah. Okay, first of all, I need to introduce myself. You can hear me clearly? Yeah. Your voice and audio is clear now. Okay, this is me, Sarana C. Sheikh from the Scary Ammi Group, and today we are here doing a session that's brought to you by Shield. And today our guest is Dr. Mohsina, and she is pediatric expert consultant. I can hear you. Yes, Dr. Mohsina, if there is something wrong with the connection, you can fix it. Exactly. I can hear you, Sana. There is slight interruption in the voice. Yes, I can hear you. My connection is okay. I can hear you. There is interruption in your voice. Aapki awaaz ruk ruk ke aa rahi hai. Achha, to mera awaaz ka hai, lekin abhi I can hear you, but there is slight interruption. It's okay. We can carry on. Okay, we can carry on. Okay, I just told you about you. That's just tell about your brief introduction, and tell that this session is brought to you by the Shield. And welcome to both, Dr. Mohsina. Can you please introduce yourself? Dr. Mohsina, my voice is audible. Sana, you 1 second. Sana, your audio is not clear. I can hear, see you clearly, but I cannot hear you properly. Hello. I think there is something wrong. Ji, abhi bhi nahi aa rahi aapko. Dr. Mohsina, abhi bhi nahi hai awaaz clear. It is better, Sana. Now it is better. Okay. Now we are going to start the session. Then, Dr. Mohsina, can you please introduce yourself? Are you there? Yes, I'm here. Sorry, I cannot hear you properly. That's why I think can you hear me now? Yes, I can hear you. Dr. Mohsina, I want your introduction for our audience. Okay. Assalamu alaikum, everyone. I'm Dr. Mohsina. I'm a senior pediatrician at National Institute of Child Health, Karachi. And I basically deal with the general pediatric problems, koi bhi bachchon ki jo general problems hoti hai unke saath, and especially growth and nutrition also. So I'm working here since last almost 15 to 20 years. Okay, Dr. Mohsina, yes, today's our session is about the basic, that's a very major concern is going on over here in Pakistan, that's smoke. Yeah. Because इसमें देखें मॉर तो इसमें बहुत ज़्यादा मतलब डूबा पड़ा है इसके अंदर और बहुत ज़्यादा इसकी वजह से बीमारियाँ भी फैल रही हैं तो बेसिकली आप पहले तो ये बताएं कि स्मोक है क्या ये मतलब चीज़ क्या है स्मोक में जी फोग में स्मोक इज लाइक में तो एक जैसे जी स्मोक जी स्मॉग एक्चुअली थोड़ा थोड़ा स्मोक से ही निकला है लेकिन स्मॉग इज लाइक फॉग और स्मोक का कॉम्बिनेशन है तो होता ये है कि जब लाइक कोई भी जो सर्दियां आती हैं और जो सिटीज बहुत ज़्यादा थिकली पॉपुलेटेड हैं और जहाँ पोल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा है वहाँ पर जो वेदर ठंडा होने की वजह से जो ये स्मोक और जो ठंडी हवा है ये मिलकर जितने पॉल्यूटेंट्स हैं उनको आप जैसे समझिए कि फ्रीज कर देती है और वो एक ऐसा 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 आपको एक लुक देते हैं जैसे स्मोक है हर जगह पर
और ये ब्रीदिंग के लिए ये ओजोन लेयर ही का कोई पार्ट होती है, मगर ये ब्रीदिंग के लिए इंतहाई खतरनाक होती है। इसके अंदर बहुत सारे पोल्यूटेंट्स मौजूद होते हैं, जिसमें नाइट्रेट्स, सल्फेट्स, और जो कि आपकी ब्रीदिंग के लिए और स्पेशली बच्चों की ब्रीदिंग के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। ब्रीदिंग के अलावा जो लंग्स यानी कि जो रेस्पिरेटरी हमारा सिस्टम है उसको ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाते हैं। इसके अलावा आइज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हैं, क्योंकि इससे जलन और आँखों में जलन और पानी का बहना बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। उस बच्चे चूंकि उनकी ग्रोइंग एज होती है तो इसलिए उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, और वो डेवलप कर रहा होता है, तो ये उसके लिए स्मॉग बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। दुनिया भर में एक जो एयर क्वालिटी इंडेक्स एक चीज़ है जो कि मेजर करती है कि इस जगह का कितनी कितनी पोल्यूशन है इस जगह में, जो कि 300 का कट ऑफ है। और इस वक्त लाहौर का कट ऑफ और जो हमारे पाकिस्तान में जो इस वक्त पोल्यूशन का मसला चल रहा है वो 348 है, यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स इतना ख़राब हो गया, 300 जो अपर मोस्ट है उससे भी ऊपर चला गया। और ये दुनिया के टॉप कंट्रीज टॉप शहरों में है जो कि एयर पोल्यूशन के लिहाज से आफ्टर दिल्ली आई थिंक लाहौर का नंबर है कि सबसे ज्यादा पोल्यूटेड शहर है जो कि इस वक्त जहाँ पर रहना मुश्किल हुआ है। सही। अच्छा डॉक्टर मोहसिना, इसके कॉजेस क्या है, क्या कंसर्न्स हैं, बैकग्राउंड क्या है, ये क्यों मतलब सबसे क्यों उसको ये होता है और इससे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, मतलब आजकल जिस तरह वहां पे फैला हुआ है तो आम जो पब्लिक है बच्चों को हम जी बिल्कुल। देखिए कंट्रोल तो जाहिर है हम बीइंग अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हम सबकी जिम्मेदारी है कि इसको कंट्रोल के लिए काम करें, गवर्नमेंट्स की भी है, लेकिन इसमें एज अ सिटीजन हमारी अपनी जिम्मेदारी भी है कि हम जितना कर सकते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए अपना अपना हिस्सा डालें। उसमें ये है कि हमें ये स्पेशली जो बड़े सिटीज होते हैं इनमें ट्रैफिक और बहुत ज़्यादा होती है, जो का धुआं और जो गाड़ियाँ ख़राब होती हैं उनसे जो गाड़ियों के जो धुआं निकलता है वो इसका एक मेजर कंट्रीब्यूशन समझा जाता है। इसके अलावा फैक्ट्रीज हैं या जो कहते हैं कि चीज़ें जलाई जा रही हैं, फसलें या जो ईंटे बनने के भट्टे वगैरह होते हैं इनसे भी जो धुआं आता है वो सिटीज़ की तरफ आता है तो वो जम जाता है। लेकिन ये बहुत सारी थ्योरीज हैं जिन पे काम हो रहा है, लेकिन जो बड़े सिटीज़ जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है, जहाँ ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, उनमें ये स्मॉग बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो हमें अपनी अपनी चीज़ों को भी ठीक करना है। लाइक हम दुनिया के बहुत से ममालिक में जो गाड़ियों और जैसे आपने देखा होगा हॉलैंड है या जो यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ गाड़ियों और जो जो ये जो जो ट्रांसपोर्ट है जिनमें साइकिल्स वगैरह ज़्यादा यूज़ की जाती हैं जिनमें धुआं पैदा होने का चांस कम होता है। तो ये इसके अलावा हम अपने जो भी हमारी ट्रांसपोर्ट व्हीकल हैं उसमें अगर कोई ऐसा मसला है तो उसको ठीक रखना भी बहुत ज़रूरी है। वो किसी लेवल पर भी है, वो बसें भी हैं, वो गाड़ियाँ भी हैं और दूसरा कोई मोटर बाइक्स हैं, ये सब चीज़ों का हर लेवल पर कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। बाकी ये कि ओवरऑल दुनिया भर में इस पर काम हो रहा है, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता कोई ना कोई प्रॉपर सोल्यूशन भी निकल आएगा, लेकिन हमारा बीइंग अ सिटीजन अपने लिए भी कुछ हमारे लिए भी कुछ रूल्स हैं जो हमें फॉलो करने हैं। जहाँ तक बच्चों का ताल्लुक है, बच्चे इसमें सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। और सना मैं आपको एक बात बताऊँ, ये इंट्रा यूट्राइन लाइफ से ही शुरू हो जाता है। ये देखा गया है कि जो स्मॉग है या जो एयर जब बेबी अभी पैदा भी नहीं होता तो उस पर इफेक्ट शुरू हो जाता है, यानी कि उसका वजन कम होता है और उसको उसके और सिस्टम्स में जो मेच्योरिटी और जो स्पेशल उसमें इसमें प्रॉब्लम होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। है जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है वो सांस के मसले हैं जिसमें आपकी एलर्जिक राइनाइटिस है, यानी कि नाक की जो एलर्जीज होती हैं छींके वगैरह आना, या बच्चों में बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। अब जी सही। अच्छा इसमें आपके ज्यादा कॉमन डिजीजेस बच्चों में क्या देखने में आ रही है, अगर हम अर्ली इयर्स में बात करें, 2 से 3 साल का बच्चा है तो उसमें ज्यादा क्या प्रॉब्लम नजर आ रही है जो आप ट्रीटमेंट जिसके लिए कर रहे हो? जी इसमें ये है कि आपको ब्रीदिंग का मसला सबसे ज्यादा है, तो और जो एलर्जिक्स है, नजला जुकाम फ्लू टाइप एक कंडीशन जो है
वो बहुत ज्यादा छींकें बहुत ज्यादा आना ये बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा हो रहा है बच्चों में, आंखों में बार बार पानी आना या जलन सी महसूस होना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, गले का बार बार खुश्क हो जाना या गले में बार बार कोई ऐसे जैसे कोई देर इज समथिंग इन द थ्रोट, ये भी फीलिंग जो बच्चे और बड़े हमसे कह रहे हैं कि ये भी बहुत कॉमन है, और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम किसी तरह का भी फ्लू है वो बहुत ज्यादा हो रही है. इसमें मेरी माओ से ये रिक्वेस्ट है कि जो चीज़ें वो कर सकते हैं एज अ मदर जो प्रिवेंशन के लिए काम हो सकता है वो ज़रूर करें, यानी कि जिस वक्त स्मॉग ज़्यादा है उस वक्त बच्चों को घरों के अंदर रखें, कोशिश करें कि घर के से बाहर ना जाएं, जो खिड़कियां वगैरह वो थोड़ा बंद रखें. अभी गवर्नमेंट ने हमें 3 दिन की बच्चों को छुट्टी भी इसीलिए दे दी है कि ताकि स्मॉग का थोड़ा सा जो चीज़ें हैं वो कम हो जाएं, बच्चों का एक्सपोजर कम हो. इसके अलावा घर से बाहर निकलें तो मास्क लगा के निकलें, थोड़ा सा एटमोसफेयर भी चेंज कर सकते हैं आप, थोड़ा कुछ दिन के लिए कहीं मतलब लाइक अगर आप बच्चों को ले जा सकें अगर स्मॉग बढ़ती है उस टाइम पर बच्चों को घर से निकालें जिस टाइम पर स्मॉग सबसे कम हो, तो ये तो हम कर सकते हैं. इसके अलावा हाइड्रेशन अच्छी रखें, बच्चों को बार बार पानी या कोई भी सूप या हाइड्रेटिंग जो चीज़ें होती हैं वो देते रहें. इसके अलावा जो बच्चे बार बार जिनको एस्मा की प्रॉब्लम हो जाती है या वीजी हो जाते हैं तो उसके लिए कुछ मेडिसिन आती है जिसे हम कहते हैं प्रोफाइलेक्सिस, यानी कि वो उससे प्रिवेंट करती है, तो वो ज़रूर इस्तेमाल करें बच्चों में. जो अब का जो जो भी बच्चों को पीडियाट्रिशियन है उससे कहें कि जो भी प्रोफाइलेक्टिकली जो मेडिसिन आप दे सकते हैं वो उसका इस्तेमाल जारी रखें. सही. अच्छा, इसमें आपने मेडिसिन का जो जिक्र किया है, अब किस एक बच्चे को वीक से ज्यादा कोई फ्लू है या खांसी है, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी किया था, तो इसमें बच्चे को हम क्या मतलब रिकमेंड कर सकते हैं कि मेडिसिन के तौर पे, क्योंकि आपको पता है बच्चे मेडिसिन भी बहुत मुश्किल से लेते हैं, सारे बच्चे नहीं इतने आराम से ले लेते, तो ऐसी कोई मेडिसिन जो होम रेमेडी कोई हो. सही बात है. देखिए होम रेमेडीज में जो सूप है दैट इज अ वेरी गुड होम रेमेडी, वो आपकी चीजों को थोड़ा सा मतलब लाइक से हाइड्रेट रखती है, आपकी रेस्पिरेटरी एपिथेलियम के लिए भी अच्छा होता है. इसके अलावा जो नीम गर्म पानी में हनी डाल कर दें वो भी आपके बच्चे के लिए अच्छा होता है. जो मैं आपसे कहना चाहूंगी वो ये है कि जो बच्चा अगर किसी चीज से एलर्जिक है उससे अवॉइड करें. बहुत ज्यादा ठंडी चीजें I think there is network distortion. Connection disturb हो रहा है. डॉक्टर मोहसिना आपका जो है वीडियो स्टक हो गया. Dr. Mohsina, can you join us back, please? अच्छा, मेरी आवाज नहीं आ रही अभी, kindly comment करके हमें बता दें आप कि आवाज clear है या नहीं है. My voice is audible. I'm waiting for Dr. Mohsina. अगर हमें वो join back करती है तो फिर हम अपना session continue करते हैं. Dr. Mohsina, are you there? No. I think I need to check this.
Now, is it audible? Now I'm using headphones. Maybe it's my voice is better. Amina, my voice is audible. Can you please check? Yes, Dr. Mohsina, can you please join the broadcast again? Now, is it audible? I think there is something issue with the voice connection. Now my voice is audible, so मुझे बता दें कि मेरी आवाज आ रही है. Now is it clear? अब आ रही है आवाज? जी आमिना, प्लीज मुझे अश्योर कर दें कि मेरी आवाज क्लियर है. I'm sorry, there is, I don't know why there is network issue is there today a lot. अच्छा तो मैं आपसे आपको ये बता रही थी कि जो भी बच्चों की hello, can you hear me? जी जी मैं सुन रही हूँ आपको. Can you hear me? I'm so sorry for the interruption. I don't know why it has gone. अच्छा actually देखें जो भी बच्चों के जिन बच्चों को बार बार वीज होती है या एलर्जी बार बार छींकें आती हैं और उनका नाक बहता रहता है तो हम उनमें कुछ दवाइयां हैं जो दे सकते हैं जो कि जो भी आपके बच्चों का पीडियाट्रिशियन है उससे कंसल्ट करें कि इस सीजन में जैसे जिसमें स्मॉग ज्यादा है वो देकर बच्चों को बहुत सारी प्रॉब्लम से और बहुत सारे बार बार सीना खराब होने से बचाया जा सकता है. इसके अलावा कुछ वैक्सीनेशन हैं जो कर हम अपने जैसे निमोकोकल की है या फ्लू वैक्सीन है उसको भी देकर हम अपने बच्चों को बार बार सीना खराब होने से बचा सकते हैं. तो मैं मदर से यही कहूंगी कि प्लीज कंसल्ट करें अपने डॉक्टर से और जितना हो सके अपने बच्चों को वैक्सीनेट भी करवाएं और कुछ दवाइयां जैसे मोंटुलुकास्ट वगैरह है या जी आई थिंक फिर इनका स्टक हो गया यहाँ पे. जी वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं तो उसमें ये है कि आजकल वैक्सीनेशन तो मेरा ख्याल है सभी करवा रहे हैं बच्चों की, क्योंकि वैक्सीनेशन स्कूल्स में भी चल रही है और जो है हम लोग उसको करवा रहे हैं. जी डॉक्टर मोहसिना, हम वैक्सीनेशन की बात कर रहे थे. जी तो ये दो काम करने से आप अपने बच्चों को बहुत सारी बीमारी बहुत सारे मसलों से बचा सकते हैं. दूसरा ये कि इस उस टाइम जो मैंने आपको बताया कि जिन चीजों से आपको प्रिवेंट करना है वो उस टाइम पर बच्चों को मत बाहर निकालें जिस टाइम पे स्मॉग ज्यादा होती है. सही. अच्छा इसमें वैक्सीनेशंस की आप बात करी है, एक रूबेला वैक्सीनेशन है और एक और जो आजकल साथ उसके चल रही है वैक्सीनेशन ड्रॉप्स आई थिंक वो देते हैं, तो इसमें अगर बच्चे को ऑलरेडी फ्लू है या बच्चे को खांसी है तो क्या इसमें हम ड्यूरिंग उसके वैक्सीनेशन करवा सकते हैं कि बच्चा ऑलरेडी इन्फेक्टेड है? बिल्कुल बहुत इम्पोर्टेंट आपने जी अगर हल्का नजला जुकाम है और बुखार नहीं है तो आप बिल्कुल आराम से ये बात ये वैक्सीनेशन जाकर बच्चे को लगा सकते हैं. ठीक है तो लेकिन अगर फीवर है हाई ग्रेड फीवर है और नजला जुकाम बहुत ज्यादा है तो फिर आप बेहतर है कि जब बच्चा सेटल हो जाए क्योंकि वैक्सीन कैंपेन जो है
27th नवंबर तक है, तो उसके बाद आप जाकर ये वैक्सीनेशन जो है बच्चे को लगवा सकते हैं। अगर हाई ग्रेड फीवर है तो उसमें मैं कहूँगी अवॉइड करें, वरना अदरवाइज आम नज़ला जुकाम जिसमें बच्चे को बुखार नहीं है, आप जाकर आराम से लगवा सकते हैं। सही। तो इस वैक्सीनेशन की कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं बाद में, या बॉडी सॉलन हो जाए बच्चे की, या कोई पेन वगैरह हो, जी या जी फीवर हो जाए? नहीं, बिल्कुल सोलन नहीं होती है, थोड़ा दर्द होता है जहाँ इंजेक्शन लगा है, और थोड़ा सा ये होता है कि एक दो दिन में बुखार हो सकता है, क्योंकि ये एक तरह की हल्की सी आप समझें कि थोड़ा सा वैक्सीन का एक साइड इफेक्ट हर वैक्सीन का तकरीबन होता है कि बच्चे को बुखार हो सकता है, तो बुखार का चांस होता है दो तीन दिन में, और वो पैनाडॉल देने से बिल्कुल ठीक हो जाता है। लेकिन इस वैक्सीन की इतनी इम्पोर्टेंस है कि आपके बच्चे का आपका बच्चा मीजल से और रुबेला से महफूज हो जाता है, और रुबेला के आगे बहुत ज़्यादा बुरे साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो इसलिए मेरी तमाम मदर्स से रिक्वेस्ट है कि वो ये वैक्सीनेशन अपने बच्चे की ज़रूर कराएं। हल्का नज़ला जुकाम से कोई परेशान होने की बात नहीं है। नहीं। अच्छा, इसमें जो रूबेला टर्म है ये किस चीज का है, मतलब इसमें मतलब बच्चे के साथ क्या प्रॉब्लम हो सकता है जो आप इस टर्म को हम डिस्कस करते हैं जब, क्योंकि ये एक जी बीमारी हाँ, मैंने तो फर्स्ट टाइम इसे हम सुनी ऐसे कह सकते हैं कि इससे पहले तो। नहीं जी नहीं इट्स वेरी कॉमन बच्चों की रुबेला, एक्चुअली जर्मन, इसको जर्मन मीजल्स भी कहते हैं, और ये खसरा की तरह की या मीजल्स की तरह का एक जी प्रॉब्लम होता है। लेकिन इसका सबसे बुरा साइड इफेक्ट ये होता है कि अगर मदर प्रेग्नेंट हो और उसको हो जाए, तो जो न्यू जो फीटस होता है या जो माँ के प्रेगनेंसी में जो मतलब बेबी होता है माँ के टमी में, उस पर बहुत ज़्यादा बुरे साइड इफेक्ट्स होते हैं। उसमें बहुत ज़्यादा जिसमें सर के साइज का छोटा हो जाना, जिसे माइक्रोसेफली कहते हैं, आंखों के अंदर कैटरेक्ट हो जाना, ब्रेन की एनोमली, सुनने का मसला होता है, उसमें कार्डियक डिफेक्ट्स हो जाते हैं, और बहुत ज़्यादा फीटस को बुरे तरीके से अफेक्ट करता है। यानी इसे हम कहते हैं कि रुबेला सिंड्रोम जिसे हम कहते हैं, वो बेबी को हो जाता है। तो तमाम प्रेग्नेंट मदर्स जो जाहिर है जो इस वक्त तमाम बड़े हॉस्पिटल्स में रुबेला का टेस्ट मदर का वैसे भी होता है प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी के दौरान, तो अगर हम अपने बच्चों को ये वैक्सीन लगा दें तो उनके अंदर रुबेला के खिलाफ कुव्वत मुदाफियत आ जाती है, और वो एक दूसरे को ट्रांसमिट भी नहीं करते। बच्चों के लिए भी, गर्ल्स के लिए भी और बॉयज़ के लिए भी, दोनों के लिए ये वैक्सीन इम्पॉर्टेंट है, और उससे कुव्वत मुदाफियत आ जाती है ताकि जब वो बड़े हों तो वो खुदा ना खास्ता गलती से रुबेला कॉन्ट्रैक्ट ना कर लें, और फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने के चांस होते हैं। तो इसलिए रुबेला का वैक्सीन आपके आपके बच्चे के लिए और उसके आइंदा आने वाले फ्यूचर के लिए और जनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और ये अभी का प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम बहुत पुराना है, और कोई इसको जर्मन मीजल कहता है, कोई इसको हल्का वाला खसरा कहता है, तो इसलिए बहुत से लोग इसको कंफ्यूज करते हैं खसरा से, समझे कि आप ये हल्की किस्म की खसरा की तरह का ही एक प्रॉब्लम होता है, बॉडी पर रैश होता है, थोड़ी दूर जहाँ पर इलाज हो जाते हैं और 3-4 दिन में बच्चा ठीक हो जाता है, मगर प्रॉब्लम इज द लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स, और स्पेशली जो फीटस पर होते हैं। तो इसलिए मेरी माओ से गुजारिश है कि बच्चों को भी और बच्चियों को भी, दोनों को वैक्सीनेट करवाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सही। अच्छा, आप इन माओ की जो प्रेगी मॉम्स हैं आजकल, जो मतलब जो भी प्रेग्नेंट हैं, तो क्या उनके लिए भी कोई ऐसी वैक्सीनेशन है कि मतलब वो अगर प्रेग्नेंट हुई है तो उनको कोई प्रोटेक्शन के लिए लगाई जाए, कोई इंजेक्शन वगैरह या कोई नहीं ड्रॉप्स उनकी, वगैरह दिए जाए कि नहीं उनको? सना, नहीं, ड्रॉप्स इसमें जब वो प्रेग्नेंट हैं तो जब वो प्रेग्नेंट हैं तो तो उनको वैक्सीनेट बिल्कुल नहीं किया जा सकता, नंबर वन। नंबर टू, उनके रुबेला का एंटीबॉडी टाइटर होता है, ठीक है, वो आपका करवाना बहुत जरूरी है। तो अगर एंटीबॉडी टाइटर्स में दो चीजें हम चेक करते हैं, एक को कहते हैं आईजीएम और एक को कहते हैं आईजीजी। अगर आईजीजी पॉजिटिव है तो नथिंग टू वरी, परेशान होने की बात नहीं है, इसका मतलब है आपकी बॉडी इम्यून है रुबेला को होने के लिए। तो लेकिन अगर खुदा ना खास्ता आईजीएम और आईजीजी दोनों पॉजिटिव है तो यू हैव टू कंसल्ट योर डॉक्टर जो गायनेकोलॉजिस्ट है। मगर अगर सिर्फ आईजीजी पॉजिटिव है तो फिर बिल्कुल परेशान हो, इट मीन्स कि आप इम्यून हैं। सही। ठीक है, तो इसलिए डॉक्टर मोहसिना, यू कैन टेक वाटर। जितनी मदर्स हैं जो अच्छे पानी हॉस्पिटल हैं या डॉक्टर, थैंक यू। ले लो। जी।
अच्छा जी, वैक्सीनेशंस की बात हो रही थी और वैक्सीनेशंस जो हैं मदर एंड बेबी दोनों के लिए बहुत जरूरी है, तो प्रेग्नेंट मॉम्स के लिए तो नहीं है ये चीज जो हम रुबेला वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं। मैं बात ही आपकी रिपीट कर रही थी, क्वेश्चन नहीं था। आप अपनी बात अगर कंटिन्यू करना चाह रही हैं कर सकती हैं। आप कुछ बता रही थी ना इसके वैक्सीनेशन के हवाले से। मैं बस मदर से ये कहूंगी कि जितने अच्छे हॉस्पिटल्स, हाँ जी, जितने अच्छे हॉस्पिटल्स हैं रुबेला के लिए जरूर स्क्रीन करते हैं, तो काइंडली जितनी मदर्स प्रेग्नेंट हैं और स्पेशली फर्स्ट उनका ट्राइमेस्टर या पहले तीन महीने चल रहे हैं, तो आप अपने डॉक्टर से कहें कि आपको रुबेला के लिए जरूर चेक करें। और तमाम डॉक्टर्स करते हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है हमारा, आपका सबका होता है कि रुबेला का खुदा ना खास्ता कोई स्टेटस क्या है हमारे हमारी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूंकि हमें अपनी वैक्सीनेशन की पुरानी क्या हुई है वो नहीं पता होती, तो इसलिए हमारे यहाँ सब सब मदर्स को स्क्रीन किया जाता है फॉर रुबेला। और जो मैंने आपको दोनों एंटीबॉडीज बताई हैं आईजीजी आईजीएम, उस पे आपका गायनेकोलॉजिस्ट डिसाइड कर लेता है कि क्या करना है। सही। अच्छा जी, यहाँ पे सोबिया हसनैन का एक क्वेश्चन है, सेफ्टी मेजर्स टू अवॉइड एलर्जीज इन न्यूबॉर्न क्या होंगी कि उनको एलर्जी ना हो? जी बिल्कुल, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये जो स्मॉग है इसका मैंने आपको बताया कि जो न्यूबॉर्न्स है उस पर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट्स हैं, यानी कि उनका बर्थ वेट कम होता है, उनकी जो सांस का सिस्टम है उसको डेवलप होने में प्रॉब्लम होती है, और जाहिर अभी डेवलप हो रहा होता है, अभी बिल्कुल फ्रेश होता है और उसको डिवेलप होने में टाइम लगता है। तो उसमें एलर्जी से अवॉइड करने का सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मदर अपनी फीड कराएं। ब्रेस्ट फीडिंग इज लाइक इट इज लाइक बेस्ट फॉर देम, उससे उनकी इम्यून सिस्टम भी बिल्ड होगा और वो कोई भी किसी भी आर्टिफिशियल फार्मूलाज या जो टॉप कॉ मिल्क प्रोटीन एलर्जीज हैं उससे बच्चे एक्सपोज नहीं होंगे। तो ब्रेस्ट फीडिंग इज बेस्ट फॉर द न्यूबॉर्न, जब तक हो सकता है आप उसे ब्रेस्ट फीडिंग कराएं। हाँ, अगर कोई वर्किंग मदर्स है तो उसको ज्वाइन करना है तो वो अपना मिल्क एक्सप्रेस करके बॉटल में या कप में रख कर जा सकती हैं ताकि पीछे बच्चे को दिया जा सके। तो उससे दोनों तरह की इम्यूनिटी, जिसे कहते हैं इम्यूनोग्लोब जो सांस को प्रोटेक्ट करती है, आईजीए जिसे हम कहते हैं, वो मदर के मिल्क में बहुत ज़्यादा होता है और उससे उसका पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रोटेक्ट हो जाता है। और वो लॉन्ग टर्म एलर्जीज, जो एस्मा का इंसिडेंस है, जो और एलर्जीज का इंसिडेंस है, वो बहुत कम रहता है अगर बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग पर। तो मेरी माँ से ये गुजारिश है कि सबसे पहले तो अपने बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग कराएं, ऐसे टाइम पर बाहर ना निकालें जिस टाइम पे स्मॉग होती है, जिस टाइम पे एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होती है, उस टाइम पे आप लोग बच्चों को घरों में रखें। और कोई भी जो बच्चा अगर आपने टॉफ मिल्क दिया या आपको लगता है वो किसी चीज़ से एलर्जी है या कोई लोशन है, बॉडी लोशन है या कोई क्रीम है, उसको आप अवॉइड करें, दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट। अच्छा डॉक्टर मोहसिना, यहाँ पे एक और बात भी होती है, कुछ मदर्स ऐसी होती है जिनके ब्रेस्ट फीड होता ही नहीं, मतलब नहीं आती, ब्रेस्ट फीड नहीं करवा सकती, तो ऐसी मदर्स के लिए क्या रिकमेंड करेंगी? ऐसा भी तो होता है ना कि कोई मदर नहीं करवा सकती। देखिए वो एक बहुत मशहूर चीज है कि अल्लाह मियां जब बेबी देता है तो नेचुरल एक प्रोसेस होता है कि जिसे हम ऑक्सीटोसिन कहते हैं, वो जरूर आपकी बॉडी में मतलब मिल्क थोड़ा बहुत जरूर बनता है, चाहे कुछ भी हो जाए, एक अलामिया जब बेबी देता है तो एक नेचुरल मैकेनिज्म से मिल्क बनता है। उसमें आप बच्चे को पहले तो कोशिश करें कि अपना फीड करा दें, किसी तरह भी बार बार सकिंग कराएं, उससे ये होता है कि मिल्क प्रोडक्शन बढ़ती है। खुद थोड़ा सा एक्स्ट्रा ग्लास ऑफ मिल्क लें, प्रोटीन्स लें, और अगर इससे भी नहीं होता तो कुछ मेडिसिन आती हैं जो कि आपके बच्चे की ब्रेस्ट फीडिंग को बेहतर करने में मदद करती हैं, तो वो भी यूज़ की जा सकती हैं। तो पहला तो टारगेट यही होना, देखिए मैं एक सर आपको एक बात बताऊं, अगर मदर्स कन्विंस हो कि ब्रेस्ट फीडिंग बेस्ट है, आपके बच्चे को एस्थमा से बचाएगी, लॉन्ग टर्म आप उसकी डायबिटीज से बचाएगी और बच्चे का आईक्यू नॉर्मल बच्चों से बेहतर होगा, तो हर माँ चाहेगी कि उसका बच्चा माँ का दूध ले ले। और एक और मैं तो अपने पेशेंट्स को ये भी कहती हूँ कि जिंदगी में एक मरतबा बच्चा कोई खालिस चीज ले सकता है, हमें नहीं पता वी आर व्हाट वी आर गिविंग टू आवर किड्स, तो वो ब्रेस्ट मिल्क है, तो इसलिए बच्चे का हक है। और ये माँ को थोड़ी मेहनत होती है, थोड़ा अनकंफर्टेबल होता है इंसान क्योंकि
दर्द होता है, तकलीफ होती है, ब्रेस्ट में भी पेन होता है, हर जगह बॉडी एक्स होते हैं. तो आई नो इट्स नॉट इजी फॉर द मदर्स, लेकिन ये एक एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है. और आपके लिए भी, मदर की सेहत के लिए भी ब्रेस्ट मिल्क बहुत बेहतर है, जिसे हम कहते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर से बचाता है और बहुत सी फर्टिल नेचुरल कॉन्ट्रासेप्शन है, तो वो भी बहुत माँ बच्चे की बॉन्डिंग बहुत अच्छी डिवेलप हो जाती है. तो ये दोनों चीजें तो आपने हर सूरत ट्राई करें, जब तक आपकी बिल्कुल जब तक आप कोशिश कर सकते हैं. अगर फिर कोई प्रॉब्लम है, वाकई कोई निपल्स का कोई इश्यू है या कोई और प्रॉब्लम है, मदर साइकियाट्रिक पेशेंट है या किसी ऐसे मेडिकेशन पे, खुदा ना खास्ता एंटी कैंसर ड्रग्स पे है, तो उस सूरत में हम मिल्क एडवाइस करते हैं. बहुत से अच्छे फार्मूलाज जो कि कम एलर्जेनिक हैं वो अवेलेबल है. इसमें मैं जो खुला दूध है मैं उसकी बिल्कुल भी मदर को रिकमेंड नहीं करूंगी, उसमें बहुत अच्छे फार्मूला मिल्क अवेलेबल है जो कि हम दे सकते हैं. बट अदरवाइज ट्राई टू ब्रेस्ट फीड योर चाइल्ड, और वो बेस्ट है आपके बेबी के लिए भी और आपके लिए भी. और दूसरा ये कि अगर नहीं हो सकता, बहुत सारे इश्यूज हैं, खुदा ना खास्ता मदर की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, तो फिर फॉर्मूला मिल्क्स आर अवेलेबल एंड यू कैन गिव इट थ्रू विद प्रॉपर हाइजीन, विद प्रॉपर थिंग, विद प्रॉपर बॉटल से आप दे सकते हैं. सही. अच्छा जी डॉक्टर मोहसिना, थैंक यू सो मच फॉर योर टुडे सेशंस. और जो आज का हमारा सेशन है उसका आपका लास्ट क्या होगा, एडवाइस ऑफ द डे क्या होगा आज का? हेलो जी, जी आपका एडवाइस हमें चाहिए होगा आज के सेशन के हवाले से क्या होगा? स्मोक के ऊपर है और इस सेशन पे हम बात कर रहे हैं. मेरी आवाज आ रही है आपको? जी. जी, आ रही है. एडवाइस ऑफ द डे, एडवाइस ऑफ द डे वी नीड, एडवाइस ऑफ द डे कि एज अ रिस्पांसिबल सिटीजन हमें अपना पार्ट प्ले करना है स्मॉग को कम करने के लिए. हम अपनी गाड़ियों को और अपनी चीजों को सही रखें, जहां हो सकता है स्मॉग जिस एरिया में है उस एरिया को अवॉइड करें, थोड़ा सा खुले मतलब उस टाइम पर बाहर ना निकलें जिस टाइम पर स्मॉग होती है. और चेंज ऑफ एटमोसफियर भी आप कर सकते हैं, कुछ ऐसे एरिया में चले जाएं अगर आप आसानी से जा सकते हैं, स्मॉग नहीं है. और दूसरा ये कि बच्चों को बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे ऐसे टाइम पर बच्चों को बिल्कुल बाहर ना निकालें जहाँ स्मॉग हो, और घर के अंदर रखें और फिर कोशिश करें कि खिड़कियाँ और दरवाजे फीडिंग के लिहाज से ये, और या गले में आपको हाइड्रेट रखना बहुत इंपॉर्टेंट है. हाइड्रेशन अपने बच्चों की अच्छी रखें. इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए उनको कुछ मेडिसिन आती हैं, कुछ नेचुरल डाइट होती है लाइक प्रोटीन्स, एग्स और मिल्क का भरपूर इस्तेमाल रखें. और अगर खुदा ना खास्ता तबीयत खराब है, ब्रीथिंग जी डॉक्टर मोहसिना, सही बिल्कुल सही आपने कहा. अच्छा इनका ये क्वेश्चन और ले लेते हैं. इनका इन्होंने कहा है कि मालिश इन विंटर्स जो मसाज है. थैंक यू. आई थिंक आपका कनेक्शन ड्रॉप हो गया. जी डॉक्टर मोहसिना, यहाँ पे एक क्वेश्चन और है वो हम जानना चाहेंगे आपसे. आर यू देयर? मसाज के ऊपर, विंटर्स में मसाज सही है करना या नहीं, ये मसाज के ऊपर एक क्वेश्चन आया हुआ है कि विंटर्स में हम क्या मसाज बच्चे को कर सकते हैं या नहीं कर सकते. मसाज मालिश विंटर्स में बच्चों के लिए कैसी है, कर सकते हैं या नहीं कर सकते? माय वॉइस इज ऑडिबल? सॉरी दोबारा क्वेश्चन. आई थिंक अब आपका नेटवर्क सही है, बीच में स्टक हो गया था. I'm asking about the massage. बच्चे को हम मालिश कर सकते हैं? मालिश क्या पूछ रही हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत जोर जोर से मसाज. जी बहुत ज्यादा जोर जोर से मसाज ना करें, हल्का सा रब करें. ऑलिव ऑयल यूज कर सकते हैं आप, बेस्ट इज ऑलिव ऑयल या कोकोनट, जो नेचुरल ऑयल्स हैं. ट्राई टू अवॉइड द आर्टिफिशियल ऑयल्स और जो अवेलेबल हैं, कोकोनट ऑयल से आप मसाज कर सकते हैं. बट आई वुड रिकमेंड ऑलिव ऑयल, बहुत ज्यादा लाइक वो स्टिकी भी नहीं होता और सही रहता है. बहुत जोर जोर से मसाज ना करें और हल्का हल्का बस आप मसाज कर सकते हैं. इट्स रियली सूदिंग एंड गुड फॉर किड्स. जी
Thank you so much, Dr. Mohsina, for your time, and stay blessed. Have a nice day. Thank you. Thank you so much.